रंगों का कौसो कज़ा। राबब्बी खरगोश की कहानी। एक रोशन सुबह राबब्बी खरगोश अपने छोटे लकड़ी के घर के सामने खड़ा था। वो इसके सादे और भूरे दीवारों को देखकर अफसुर्दा हुआ। राबब्बी ने आह भरी और कहा, मेरा घर बहुत बोरिंग लगता है, काश ये मैदान की तरह रंग बरनिगा होता। इसी वक्त राबब्बी की दोस्त डेज़ी हिरन वहां से गुजरी। डेज़ी ने कहा, क्यों ना तुम अपने घर को कौसो कज़ा की तरह रंग दो। राबब्बी खुश होकर बोला, कौसो कज़ा, ये तो शानदार ख्याल है, लेकिन रंग कहाँ से लाऊं? डेज़ी मुस्कुरा कर बोली, ये मैदान रंगों से भरा हुआ है, बस तुम्हें उन्हें ढूंढना होगा। राबब्बी खुशी से उछलता कूदता कौसो कज़ा के रंग तलाश करने निकल पड़ा। लाल सेब। राबब्बी बाग में पहुंचा और एक बड़ा सेब का दरख्त देख सूरज की रोशनी में दरख्त की शाखों पर चमकते हुए लाल सेब झोल रहे थे। राबब्बी ने खुशी से कहा, लाल कौसो कज़ा का पहला रंग। इसने एहतियात से चंद सेब तोड़ लिए और सोचा, ये मेरे घर को सुबह की रोशनी की तरह जगमगाएंगे। नारंगी फूल। फिर राबब्बी जंगली फूलों के मैदान में पहुंचा। वहां इसने नारंगी गेंदे के फूलों का एक झुरमुट देखा जो हवा में झूम रहे थे। राबब्बी ने कहा, नारंगी कौसो कज़ा का दूसरा रंग। इसने चंद पत्तियां तोड़ते हुए कहा, ये मेरे घर में खुशी और गर्मी का रंग भर देंगे। पीली धूप। राबब्बी अपनी तलाश जारी रखते हुए एक ऐसी जगह पहुंचा जहां दरख्तों से गुजरती धूप ने घास पर सुनहरी रोशनी बखेर दी थी। राबब्बी मुस्कुरा कर बोला, पीला सूरज की रोशनी का रंग। उसने चंद पीले डांडी लाइंस इकट्ठे करते हुए सोचा, ये मेरे घर को सूरज की तरह रोशन कर देंगे। सब्ज पत्ते। जंगल में राबब्बी ने खुद को लंबे दरख्तों और हरे भरे पत्तों से घिरा हुआ पाया। उसने ताज़ा पत्ते तोड़कर कहा, सब्ज, ये कुदरत का रंग है। राबब्बी ने कहा, ये मेरे घर को ताजगी और जिंदगी का एहसास दिलाएंगे। नीला तालाब। जल्द ही राबब्बी एक तालाब पर पहुंचा। पानी आसमान की खूबसूरती को मुनकिस कर रहा था और शानदार नीले रंग में चमक रहा था। राबब्बी ने एक जार में पानी भरते हुए कहा, नीला आसमान और पानी का रंग। उसने कहा, ये मेरे घर को सुकून और पुरसुकून बनाएगा। जामनी बीरियां। राबब्बी आगे जंगल में गया और एक झाड़ी देखी जो जामनी बीरियों से भरी हुई थी। ये बीरियां गहरी और शानदार रंगत की थीं। राबब्बी ने आहिस्ता से कहा, जामनी जैसे रात का आसमान। इसने कुछ बीरियां इकट्ठी की और मुस्कुराया, ये मेरे घर को जादुई बनाएंगे। वायलट लेवेंडर। आखिरकार राबब्बी लेवेंडर के मैदान में पहुंचा। नर्म जामनी फूलों ने खुशबू से फिजा को मुअत्तर कर दिया था। राबब्बी ने कहा, वायलट कौसो कज़ा का आखिरी रंग। उसने लेवेंडर के कुछ फूल इकट्ठे किए और कहा, ये मेरे घर को ख्वाबों जैसा बनाएंगे। कौसो कज़ा का घर तमाम रंगों को जमा करके राबब्बी वापस अपने घर लौट आया। डेज़ी हिरन और दीगर दोस्तों ने रंगों को मिक्स करने और घर को रंगने में उसकी मदद की। सब ने मिलकर दीवारों को अलग अलग रंगों से सजाया और घर एक खूबसूरत कौसो कज़ा में तब्दील हो गया। जब काम मुकम्मल हुआ, राबब्बी का घर धूप में कौसो कज़ा की तरह चमक रहा था। मैदान के तमाम जानवर उसे देखने के लिए इकट्ठे हो गए। डेज़ी मुस्कुरा कर बोली, अब तुम्हारा घर मैदान का सबसे खूबसूरत घर है। राबब्बी ने फख्र से कहा, कुदरत के रंगों की बदौलत मेरा घर आखिरकार कौसो कज़ा जैसा खूबसूरत हो गया है। जैसे जैसे सूरज गुरूब हुआ, राबब्बी अपने रंग बिरंगे घर के सामने खड़ा था और इस रंगीन दुनिया का शुक्रगुजार था। उसने सिर्फ रंगों को ही नहीं बल्कि उनके जरिए दुनिया की खासियत को भी समझा। और इसी दिन से राबब्बी का कौसो कज़ा घर मैदान के तमाम जानवरों के लिए खुशी और तहरीक की अलामत बन गया।